फटाफट किचन में ऐसी प्लास्टिक डिस्पोजेबल डब्बी ढूंढ लीजिए, क्योंकि इससे आज हम आपके ढेर सारे पैसे बचाना चाहते हैं। आपको कुछ नहीं करना, घर पे एक फॉक ले लेना है, जिससे आपको गैस के बर्नर पे गर्म करके ऐसी प्लास्टिक की कटोरियों में कुछ छेद कर लेने हैं। कटोरी 1 हो, 2 हो, 3 हो, 4 हो, जितनी होंगी उतने ही पैसे बचाने में आप सक्षम होंगे। तो दोस्तों, ये सारी प्रक्रिया कैसे होगी, क्या करना होगा, क्यों प्लास्टिक के छेद में हम ऐसे कटोरी में छेद कर रहे हैं, वो सारी मैं आपको विस्तार में बता देता हूं। लेकिन उससे पहले दुनिया के कौन से कोने से आप ये वीडियो देख रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताएं, ताकि मैं आपको थैंक्स कर सकूँ। पिछला थैंक्स जाता है भावना जी को दिल्ली से और पूनम जी को राजगढ़ से। आपने देखा हमने कैसे गैस पे इस कांटे को गर्म करने के बाद इसमें